दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में गैलीरक्स सिरप के बारे में बताएंगे जो कि लीफोर्ड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसमें सिट्राजिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन और फेनिलेफ्रेन मिला होता है। किसी पर्सन को सूखी खांसी हो जाती है और ज़्यादातर रात में बहुत ज़्यादा खांसी उठती है, सुकून नहीं मिलता और साथ ही में नज़ला, छींके, नाकबंद और या थ्रोट इन्फेक्शन, गले में खराश हो जाती है। ऐसी कंडीशन में गैलीरक्स सिरप का रिजल्ट 100% बहुत इफेक्टिव देखने को मिलता है। गैलीरक्स सिरप बहुत जल्द खांसी से राहत दिलाता है। ऐसी अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो के बारे में जानने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।